दोस्तों यहाँ पर से लड़का जा रहा होता है, तभी इसका पैर एक कुत्ते की पोटी पे पड़ जाता है, तो इसके पैरों में इन्फेक्शन हो जाता है। तो ऐसे में डॉक्टर साहब इसका ट्रीटमेंट किस प्रकार करेंगे, ये 3D एनिमेशन वीडियो की मदद से समझते हैं। तो उसको देखने से पहले अगर आप अपनी फैमिली से सच्चा प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मम्मी को दिल से चाहने वाले कमेंट में माँ जरूर लिख देना। तो सबसे पहले डॉक्टर इन कीड़ों पर एक कीटनाशक स्प्रे को लगा देते हैं और फिर एक फायर ब्रिगेड की मदद से इन कीड़ों को जलाकर नीचे गिरा दिया जाता है और फिर पैरों पर एक असरदार दवा लगा देते हैं, जिसके बाद इस लड़के के पैर बिल्कुल ठीक हो जाते हैं।